स्वागत है दोस्तों आप सभी को एलेक्स टेक यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अगर आप ईमो ऐप्स यूज़ करते हो, अगर आप अपने इस ईमो ऐप्स पर ग्रुप्स पर रिंगटोन को सेट करना चाहते हो तो आप कैसे सेट करोगे मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आप मिस ना करें, और एक लाइक तो ज़रूर दीजिए। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर टैप करना है, उसके बाद यहाँ पे सर्च बार पर ईमो को सर्च कर लेना है, IMO, और चेक करना है कि आपका कोई अपडेट पेंडिंग है या नहीं। दोस्तों अगर आपका कोई अपडेट पेंडिंग है तो अपडेट कर लीजिए। अपडेट कर लेने के बाद आप अपने ऐप्स को ओपन कीजिए। उसके बाद आपका होम स्क्रीन पे इंटरफेस यहाँ पे ऐसा खुलेगा। उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आपको टैप करना है अपने प्रोफाइल पर, उसके बाद सेटिंग्स पर टैप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नोटिफिकेशन पर टैप करके आपको ग्रुप नोटिफिकेशन पे आना है। उसके बाद आपका जो रिंगटोन का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसको टैप कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ ऐसा ऑप्शन दिएगा आपको तो आपको एक सिंपल सा किसी भी एक फैक्टर पे जाके, जैसे कि मैं इस म्यूज़िक सेक्शन पे जाके एक गाना ले लेता हूँ। उसके बाद कोई भी एक गाना को ले लेता हूँ, उसके बाद ओके कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों मेरा रिंगटोन सेट हो चुका है। तो इस सिंपल सा प्रोसेस को यूज़ करके आप अपने ग्रुप्स नोटिफिकेशन पर रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सपोर्ट कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।